दोस्तों, रात को मैं काम से घर की ओर आ रहा था और तभी रास्ते में अचानक मुझे एक घर में से चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। तो मैं उस घर के अंदर घुस जाता हूँ। तो मैं वहाँ देखता हूँ कि 3 खतरनाक ज़ॉम्बी दरवाज़ा खोलकर अंदर मुझे मारने वाले हैं। वह ज़ॉम्बी काफ़ी डरावने दिख रहे थे। तभी मैं वहाँ से जल्दी से भागा और मेरे पीछे पीछे भी एक ज़ॉम्बी भागता हुआ आ रहा था। उसके मुंह पर खून लगा हुआ था और अचानक से मेरी नींद खुल जाती है तो मेरी जान में जान आती है। दोस्तों, आपने भी ऐसा कोई डरावना सपना देखा है तो कमेंट्स में ज़रूर बताना।